हर रोज शॉपिंग कर रहे गाइस हम पेट शॉप से, ठीक है। तो आज भाई मैं आया हूँ भाई एप्पल स्नेल्स लेने के लिए और हमारे गुरामी फिश को पार्टनर लेने के लिए। तो फाइनली हमें एक पार्टनर भी मिल गया और मैंने हमारे एप्पल स्नेल्स और गुरामी को भी पैकिंग कर लिया। तो चलो गाइस अभी चलते हैं हमारे मिनी फिश फार्म। मिनी फिश फार्म पे आते ही मुझे बहुत ज्यादा प्यारा नजारा मिला इवनिंग का। और गाइस ये खोलने के बाद ये देखो भाई हमारे सारे के सारे फिश भाई हाइडिंग स्पेस का अच्छा सा यूज कर रहे हैं भाई। ये देखो सारे के सारे हाइडिंग स्पेस में ही छुपे होते भाई हमारे मॉली फिशेस। ये देखो गाइस हमारे सारे मॉली फिश के बच्चे, और ये दिन ब दिन इनकी साइज बढ़ती जा रही है। और गाइस मैं हमारे एप्पल सेल हमारे मॉली फिश के बच्चों के साथ शिफ्ट कर रहा हूँ। न्यू वाला फिश लाते ही मैंने उसको एक्लिमेट कर लिया और उसके बाद मैंने हमारे गुरामी फिश को अनबॉक्सिंग किया और दूसरे वाले गुरामी के साथ छोड़ दिया। और फाइनली आज हमारे गुरामी फिश को अकेला महसूस नहीं होगा क्योंकि इसको आ गया है भाई एक पार्टनर। और गाइस कमेंट्स में जरूर बताना नेक्स्ट फिश हमारा कौन सा